हे गैस, मेरा में अभी नॉब देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi Note 10 Pro के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लिए जगह। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट कर यह वीडियो स्टार्ट करते, तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप आइए देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है लैंग्वेज एंड इनपुट वाला, तो क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए मैनेज कीबोर्ड्स पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए फर्स्ट ऑप्शन दिया आता है जीबोर्ड वाला, तो क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है फ्रीक्वेंसीज वाला, तो क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से आप इसमें देखिए कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर पाते हैं अपने फ़ोन में इजी तरीके से। अगर आप अपने फ़ोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते हैं तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।